क्या क्या फ़ायदे हैं पेड़ों के? छाए मिलते हैं, ऑक्सीजन मिलते हैं और फल मिलती है। गुड गुड, बहुत अच्छा। देखो सबसे इम्पोर्टेंट बात कि पेड़ों से हमें छाया मिलती है। आजकल बच्चे एयर कंडीशनर में पढ़ते हैं और फिर उनको इतनी सारे हेल्थ इश्यूज़, इतनी सब कुछ होती है, और ये नेचर की छाँव में बिल्कुल पढ़ रहे हैं। ये नेचर देखो कितनी अच्छी हवा चल रही है, जैसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं। यहाँ कोई एसी नहीं है, कोई पंखा नहीं है, बट ये बच्चे फिर भी पढ़ते हैं यहाँ पे और बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, और इनको पेड़ों के भी इतने सारे बेनिफिट्स पता हैं। सो ये बच्चे सब बहुत खुश हैं। आज पेड़ लगाने से आप खुश हो? यस मैम। कैसा लग रहा है आपको? अच्छा। अच्छा लग रहा है। कैसा लग रहा है? मैम बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लग रहा है। मैम बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लग रहा है। आप भी चाहते हो कि हमारा एनवायरनमेंट हरा भरा रहे? तो सभी बोलिए हैप्पी एनवायरनमेंट डे। हैप्पी एनवायरनमेंट डे।